आज की इस वीडियो में रॉकेट से हम जो है हमने बॉटल की जो है आप देख सकते हो हमने बोट बनाई है, ठीक है। अच्छा, ठीक है, तो अभी क्या करते हैं, अभी फटाफट से इसको जो है आग लगाता हूँ मैं और फिर देखते हैं क्या पानी में रॉकेट बोट की तरह चलता है या फिर क्या होता है। तो चलो अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो।